मैं तो इस बात को मानती हूँ कि ये जो चलन है इस पर किसी तरीके से हमें पूरी बात पर ही विचार करना पड़ेगा। कई बार हम विकास के नाम पे अपनी गायें नष्ट कर रहे हैं, हम विकास के नाम पे अपनी नदियाँ नष्ट कर रहे हैं, हम विकास के नाम पे अपने जंगल नष्ट कर रहे हैं, हम विकास के नाम पे अपने पहाड़ नष्ट कर रहे हैं। इसलिए ये भी हम जीडीपी बढ़ाने की दृष्टि से जो कर रहे हैं, इसलिए मुझे तो लगता है हमें विकास में पूरा शीर्षासन करना पड़ेगा। और इसलिए मेरी बड़ी इच्छा है, भगवान से मैं प्रार्थना कर रही हूँ। मोदी के मन में ये सारी बातें हैं, मैं मोदी जी को जानती हूँ बहुत वर्षों से, लेकिन वन नेशन वन इलेक्शन हो जाए जरा। ये जो चुनाव का दबाव होता है ना, मैं आना इससे बहुत प्रॉब्लम आती है। इंस्टेंट इशू ढूंढने पड़ते हैं लोकप्रियता के लिए।